ऐसे 3 जानवर जिनके साथ नेचर ने भी गंदा मजाक किया है, आइए जानते हैं उनके बारे में। 1. गिलहरी हमेशा अपने दांतों से कुछ न कुछ काटती रहती है। गाइस, यहाँ हम आपको बता दें कि यह कोई गिलहरी का शौक नहीं है। अगर वो चीजें ना काटे तो उसके दांत इतने बढ़ जाएंगे कि वो खाना तक भी नहीं खा सकेगी। 2. कई बार गर्मियों में मगरमच्छ कीचड़ में छिपकर घात लगाते हैं। अगर कीचड़ सूख जाए तो कई दिनों तक मगरमच्छ उसमें फंसे रहते हैं। वो तभी बाहर निकलते हैं जब बारिश होती है। मगरमच्छ कीचड़ में फंसने पर भी नहीं मरते। 3. फ्लेमिंगो की टांगे काफी पतली और लंबी होती हैं, जिसकी वजह से वो कहीं भी भाग नहीं सकते। उन्हें खड़े होने में भी परेशानी होती है और इनके बच्चों की भी टांगे इन्हीं की तरह पतली होती हैं और वो भी भाग नहीं सकते। गाइस, कैसी लगी जानकारी कृपया कमेंट करके जरूर बताना।